समुद्र चित्र आप देखुं कि भाव में अशांत रही उच्च उच्च ढेउ उठुची एवं परवर्ती समय ये गछ किभली भाव में आप देखु ये धामरार चित्र एवं किभली गछ को कटा जाए बर्तमान रास्ता सफा करा जाउची एवं यातायात रे अनेक बाधा उपुजुची किभली भाव में यातायात यथाशीघ्र स्वाभाविक करा दिगरे बर्तमान समस्ते लगी पड़ी जो टीम गुड़िक मुतयन होती से गछ काटी रास्ता अवरोध को हटाउछंती 110 किलोमीटर बेगरे पवन बहीला लैंडफॉल समय एवं ता परवर्ती समय गछ गुड़िक जो प्रभावित एरिया गुड़िक रही से एरिया आम देखुँ कि भाव में गछ गुड़िक भांगी जाइए रास्ता पड़ी कि भाव में यथाशीघ्र काटी रास्तारू हटेबे ताकू नहीं समस्ते वर्तमान फोकस करछंती एवं ये कार्य जारी रही रास्ता अवरोध को वर्तमान हटा जाउछि कि भाव में यातायात सुरखुरी लोक मैंने करें ये सीधा चित्र विभिन्न स्थान चित्र केवल धामरा नुहे जो अंचल गुड़िक प्रभावित होती अंचल गुड़िक गछ पड़ी से सबु स्थान चित्र आम आपको देखा कि भाव में जो गछ गुड़िक रास्तार पड़ी काटी वर्तमान सफा करा जाउछि। एकाधिक टीम मुतयन होती समस्ते वर्तमान कम लगी बड़ बड़ गछ विशालकाय गछ आप देखुं कि भाव में भांगी रास्तार पड़ी रास्ता अवरोध रही वर्तमान हटेबारे समस्ते लगी यातायात गोटे प्रकार स्वाभाविक हो पार समस्ते गुरुत्वारोप कर देवाशीष पाढ़ी चांदबाली आम रिपोर्टर आम सहित जोड़ी होती देवाशीष वर्तमान कौन अपडेट रोची कौन स्थिति रोची देखो निहत भाव जो बात्या दाना लैंडफॉल कला जो पवन एवं बेग बही वर्षा जारी रहा किसी समय वर्षा बंद था पुनर्बार बर्तमान पुणी थे वर्षा जारी रही कि भद्रक जिला सारा धामरा चांदबाली विभिन्न अंचल बात जो पवन आ वर्षा तो धामरा में व्यापक क्षति घटी देखा मिली बड़ बड़ गछ सब भांगी गछ रास्ता पड़ी धामरा विभिन्न अंचल कलमकली कहतु कईखोला कहतु बांसड़ा कहतु तो विभिन्न अंचल बड़ बड़ गछ सब भांगिक रास्ता पड़ी तो अग्निशम विभाग तरफ से गछ मान रास्ता हटा हो बस सेवा बंद अच्छी देखिए जो बात्या गत काली ठारू धामरारू विभिन्न अंचल को जो बस जाए कौन बस धामरारू जाए बस सेवा बंद अच्छी इलेक्ट्रिक विद्युत कथा जी कह विद्युत सेवा गत काली बंद अच्छी कारण जो भाव पवन बेग बही तो कौन अघटन जमी नगले से विद्युत सेवा को बंद कराई विद्युत सेवा बंद अच्छी मोटामोटी भाव जो बात्या दाना धामरा उपर अधिका प्रभाव पकई विभिन्न अंचल व्यापक क्षयक्षति घटाई जो बर्तमान जेहेतु सविशेष सूचना आसी पाऊनी तथापि विभिन्न अंचल डाल छपर घर उड़ी क्षयक्षति नजर रही जदियो रिपोर्ट बर्तमान आसीना ऑफिशियल भावे किंतु क्षयक्षति होइतिबा वर्तमान नजर को आसुछि। धन्यवाद आपण को देवाशीष पाढ़ी चांदबाली आम रिपोर्टर आम सहित जोड़ी होते लगातार ए संक्रांत खबर आपण आग को भी देखिपारे नॉनस्टॉप कवरेज आम आपको देखा एवं वर्तमान गोटे छोट ब्रेक आम रोचु।